अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं बात करूंगा जी हिचकी के बारे में, या जिनको हम मेडिकल की टर्म में हिकअप्स कहते हैं। हमारी पसलियों और पेट के दरमियान में एक मसल होता है जिसको हम डायाफ्राम कहते हैं, या हमारी पसलियों के अंदर यानी इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं, उनकी गैर इरादी तौर पर अगर कंट्रैक्शन हो जाए तो उसकी वजह से हम एक लंबा सांस जो है वो अंदर ले जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी सांस की नाली का ऊपर वाला हिस्सा जिसको हम ग्लोटिस कहते हैं वो फौरन से क्लोज होता है, जिसकी वजह से हमें हिचकी आती है। इसकी वजूहात में सबसे जो ज़्यादा जो मोस्ट कॉमन वजह है जी, उसमें है आपके मैदे का फुल हो जाना, जिसमें सबसे पहला काज उसमें आता है ओवर ईटिंग, हद से ज़्यादा खाना खाना, या कार्बोनेटेड बेवरेजेस यानी कोल्ड ड्रिंक्स का, चाय कॉफ़ी और इन चीज़ों का इस्तेमाल करना, या मैदे में सिगरेट की वजह से या बबल को चूसते हुए मैदे में हवा का भर जाना। उसके अलावा मुख्तलिफ दवाइयाँ हैं, जिस तरह के स्टीराइड्स हैं जिनमें डेक्सामेथासोन आता है, उनकी वजह से भी ड्रग इंड्यूस जो है वो हिचकी हो सकती है। फिर उसमें कुछ दिमाग के कॉजेज आते हैं, जिसमें लेटरल मेडुलरी सिंड्रोम है, कोई मलिग्नेंसी हो सकती है, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हो सकता है। फिर बाज़ औक़ात ऑपरेशन थिएटर में जब वो आपको पेशेंट को आप इंट्यूबेट करते हैं, या अनस्थीसिया के लिए या नशा देने के दौरान उसको सुलाने के लिए आप जो ट्यूब डालते हैं ईटीटी, उसकी वजह से, या अगर आपके कान में कोई फॉरेन बॉडी यानी कोई मक्खी, कोई छोटा सा पत्थर या कोई भी चीज़ चली जाती है, या आपके सांस वाली नाली की सूजन हो जाए, आपको फ्रेंजाइटिस हो जाए, लरेंजाइटिस हो जाए, उसकी वजह से है। अब जो हिचकी होती है ये दो किस्म की होती है। इनमें एक होती हैं बिनाइन हिकअप्स और दूसरी आती हैं परसिस्टेंट या इंट्रैक्टेबल हिकअप्स। जो बिनाइन हिकअप्स होती हैं ये हमेशा 48 से कम घंटे के लिए होती हैं, और अगर आपको हिचकी 48 घंटे से ज़्यादा रह रही है तो आप इसको या तो परसिस्टेंट या इंट्रैक्टेबल हिकअप कहते हैं। अब जो भी हिचकी आपको 48 घंटे से कम होती है तो इसके लिए आपने कुछ भी नहीं करना होता, ये आपके कंसर्निंग काज नहीं होता इसका, और इसको आपको चेक करवाने की ज़रूरत नहीं। इसके लिए आपने कुछ फिज़िकल मनूवर्स ट्रीट करने हैं जो मैं आपको बताऊंगा। आपने क्या करना है कि आपने अपने सांस को 5 से 10 सेकंड के लिए होल्ड करना है। उससे क्या होगा कि आपके ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ेगा और आपकी जो हिचकी है वो फ़ौरन रुक जाएगी। फिर आप जो है वो वल्सलवा मनूवर जो है वो 5 सेकंड के लिए कर सकते हैं, या आप ठंडे पानी के साथ जो है गरारे करें तो फिर भी हिचकी रुक जाएगी। अगर लेमन को जो है लेके और उसके 2 कतरे फ़ौरन आपने हलक में डालें तो उससे भी आपको हिचकी जो है वो रुक जाएगी, या अपनी टांग को बाहर खींचेंगे तो उससे भी हिचकी रुक जाएगी। या जब भी आप खुश्क चीनी का 1 चम्मच लें तो उससे भी आपकी हिचकी जो है वो रुक जाएगी। अगर आप अपने आई बॉल्स पे फर्मली प्रेस करें, ठीक है, तो उससे भी आपकी जो हिचकी है वो रुक जाएगी। और अगर आप अपने घुटनों को अपनी चेस्ट के साथ लगा लें फॉर 1 मिनट तो उससे भी आपकी हिचकी जो है वो रुक जाएगी। ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, ये आपकी जो है एक तो आपकी जो वेगल नर्व है उसको स्टिमुलेट करती हैं, या आपका जो फेरिंक्स है उसको इरिटेट करती हैं, जिसकी वजह से आपकी हिकअप्स जो हैं वो रुक जाती हैं। अगर आपकी हिकअप्स जो है वो 48 घंटे से ज़्यादा हैं तो उसमें, अगर 48 घंटे से 1 महीने के लिए है तो उसको हम परसिस्टेंट कहेंगे, और अगर 1 महीने से ज़्यादा हो जाएगी तो उसको हम इंट्रैक्टेबल कहेंगे। अब जो 1 महीने से ज़्यादा हो जाए उसको लाजमी इन्वेस्टिगेट करना है। उसकी इन्वेस्टिगेशन में या तो उसकी वजूहत में कीमोथेरेपी हो सकती है, या अंदर कोई कैंसर या कोई मलिग्नेंसी जो है वो पड़ी हो सकती है, या वो फालिज की वजह से भी हो सकती है। अब जब भी आपके पास इस तरह का मरीज़ आए जिसको 48 घंटे से ज़्यादा जो है वो हिचकी बंद नहीं हो रही,
तो आपने क्या करना है, आपने उस पेशेंट की एवेल्यूएशन करनी है। सबसे पहले क्या करना है कि अगर वो स्टीरॉयड ले रहा है जिसमें डेक्सामेथासोन है, तो आपने डेक्सामेथासोन को कन्वर्ट कर देना है जी मिथाइल प्रेडनिसोलोन पे। उसके बाद आपने एम्पिरिक थेरेपी स्टार्ट करनी है। एम्पिरिक थेरेपी में आपकी सबसे जो पहली फर्स्ट लाइन ड्रग आती है, उसमें सबसे पहले जो ड्रग आती हैं वो आप पीपीआईज का इस्तेमाल करते हैं, मैदे के कैप्सूल यूज़ करते हैं, जिसमें आपका ओमेप्राजोल है, पेंटोप्राजोल है, इसोमेप्राजोल है, कोई भी आप मैदे का कैप्सूल जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर उससे भी नहीं आती तो फिर उसके बाद फर्स्ट लाइन ड्रग्स आती हैं, जिसमें सबसे पहली जो ड्रग है वो है आपकी बैक्लोफिन। बैकलिन के नाम से आती है, 5 से 10 मिलीग्राम की गोली होती है। आपने दिन में 2 से 3 दफ़ा जो है वो डेली यूज़ करनी होती है। फिर उसके अलावा गाबापेंटीन आती है, जिसमें 100 से 400 मिलीग्राम की गोली होती है। आपने दिन में 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करनी होती है। फिर जो है मेटाक्लोप्रोमाइड आती है, 10 मिलीग्राम की गोली होती है, जो आपने डेली 3 से 4 दफ़ा एक दिन में इस्तेमाल करनी होती है। फिर उसमें आगे आती है क्लोरप्रोमाजीन, एक गोली आती है लार्जेक्टिल के नाम से। ये 25 mg की एक गोली होती है, जो आपने दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करनी होती है। ये सब दवाइयाँ जो हैं आपकी, अगर आपकी उल्टी, आपकी हिचकी जो है वो 48 घंटे से ज़्यादा में रह रही है, तो उसके लिए आपने इस्तेमाल करनी है। फिर जब आपकी हिचकी इन दवाइयों के इस्तेमाल करने से बंद हो जाए, तो फिर आपने जो है क्या करना है, आपने एक दिन छोड़ के अगले दिन जो है जाके वो दवाई जो है वो बंद कर देनी है। अगर इन दवाइयों से भी नहीं रुक रही, तो फिर उसके बाद आप जो है लाइडोकेन 2% जो है वो यूज़ कर सकते हैं। आप कार्बामेज़ेपिन, टेग्राल के नाम से गोली आती है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर आप प्रीगैबलिन जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। आप फेनिटोइन इस्तेमाल करते हैं। तो आपके जानने वालों में से या आपके दोस्तों में से या आपकी फैमिली में से किसी को भी अगर हिचकी का मसला हो रहा है, तो वो ये मेरी वीडियो सुन लेंगे या इस पे अमल कर लेंगे, तो इंशाल्लाह मुझे 100% उम्मीद है कि उनका जो इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।